और जैसे मैं छत के ऊपर आया तो मैं क्या देखता हूँ कि बारिश हुई जिसकी वजह से मौसम बहुत ठंडा और खुशी की गुबार हुआ है। हमारे पीछे कुछ खाली जगह पड़ी थी जिसके अंदर पानी खड़ा हो गया, तो मैं जल्दी से दौड़ के अपने पैरट के पास गया क्योंकि वो बहुत देर से खुशी के मारे चहचहा रहे थे। तो मैंने कहा क्यों ना यार आज इतना अच्छा मौका, क्यों ना आज आपको अपने पैरट्स के बच्चे दिखाया जाए। तो लिहाजा मैंने जल्दी से मोबाइल को स्टैंड पे लगाया और बच्चे पकड़ने के लिए तैयार हो गया। सबसे पहले मैंने बहुत मेहनत के साथ पहले एक बच्चा पकड़ा, उसके बाद दूसरा बच्चा पकड़ा, लेकिन तीसरे बच्चे को पकड़ने के बाद उसकी मादा जो है थी ना, उसकी फीमेल, वो अंदर चली गई थी, वो मुझे बहुत काट रही थी। लेकिन फिर भी बहुत मुश्किल के साथ मैंने तीसरा बच्चा भी पकड़ लिया। ये रहे तीनों बच्चे। आपको कैसे लगे कमेंट करके ज़रूर बताना। ज़्यादा वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर देना।